दिनटी आमर आज आरंभ हो सकाल चारू मु तो चा सब बेले पीएनी केतबेले केमती इच्छा है समस्त सांगे मिसिकी टिके पी दिए। फ्रेंड्स जय जगन्नाथ वेलकम करुँचे आपण मानक पुणी गोटे ट्रावेल वीडियो रे आपण मैंने भावुवे मैंने केते ट्रावेल करुँच नहीं यहाँ एक्चुअली स्पेशल जर्नी आमर एनिवर्सरी फर्स्ट एनिवर्सरी आमर एक्चुअली यहाँ आम तो बेसी दूर जापरूँ दुई जन जाक जॉब करुचु छुट्टी मिलूनी एत दिन मिनिमम तो गोटे वीक दरकार हो छुट्टी ओडिशा बाहर को जावाई मिलूनी छुट्टी से ओडिशा भितर गोटे छोट सेलिब्रेशन टे अच्छे आपण मैंने आम सहित कंटिन्यू रुहतु आम जाऊँ कुआड़े कौन करुचु देखिए आपण मान समस्त तो निद भांगुनी एत सका उठिक जावाई 4टा रात उठिलुणी पैकिंग भी किसी होता सका ही उठिक पैकिंग कलु सबू आउ बो आमर चा बन देते चा पीदेलु सका एवं बाहर आम दुई जनकर प्लानिंग किसी अलग थिला बट गॉडकर प्लानिंग आम किसी अलग थिला ठीक अच्छे जहाँ भी किसी हो देखा मु मोर बोरिया बिस्तर धरिकी बाहर बोली घर छाड़ी गला भाया लगुच कौन छोटे जगह को बाहर पूर्वर प्रॉपर प्लानिंग सहित बाहर को पड़े बट आमर यही ट्रिप्टा जो आम जाऊँ से प्रॉपर प्लानिंग सहित हो पारानी कहीं आमर प्लानिंग किसी अलग थिला बट मोरी पाई मो छुट्टी न मिलू सडन प्रोग्राम चेंज होती और ठीक अच्छे आम तो बाहरी आसलु देखा कौन हो हमनेलू तो जानी सारे आम जाऊँ दुबलागढ़ी सी बीच अधा बाटर आसिक रही जाऊँ 5-6 घंटार जर्नी ये आईचु टायर्ड लगुच बाटर ठिया होके जाऊँ एटा आमर लॉन्ग जर्नी नुह लॉन्ग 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 जर्नी फाइनाली दीर्घ 6 घंटार सफर पर आम आसी पहुँची गलु गैलेक्सी नेचर कैफे यहाँ रहा आम कैब एंट्री पहुँची गला मु मोर फोटो वीडियो नबारे व्यस्त ये स्वामी मोर सेपटे डॉक्यूमेंटरी काम चल कौन आधार कार्ड वगैरह दरकार होता डिपोजिट करने तो भितर आमर आसीगला वेलकम ड्रिंक पैड़ पानी थैंक यू भाई ए शीत दिन भी जी खरा हो पैड़ पानी पीदेला टिके शांति पहुँची गला आम आमर रहा बाम्बो कटेज यहाँ आमर रहा ये रहा सब बाम्बो कटेज ये सब साइड गुड़ाक सब कटेज गुड़ाक अच्छी यहाँ एमती इवनिंग रे लाइटिंग भी अच्छी देखे भी इवनिंग रे एटा सब कटेज रहा येपटे रहा बीच को बाट जीवा आम ए पहुँचलु खाइनु खियापिया कर सारा बुलाबुली जहाँ जुआड़े जीवु आ अदर कटेज कथा तो मुझे कहीपरि बट आम कि नुआ एक्सपीरियंस करने कि बाम्बो कटेज बुकिंग करूँ एटा को मुझे बहुत भल बोली कहबिनी कि बहुत खराब बोली कहबिनी एवरेज अच्छी रूम भितरटा कौन केमती अच्छी चलो टिके देखीदबा यहाँ रहा रूम भितर भ्यूटा बाम्बोर गोटे बेड देइचंती जोटा कि आराम से 3 जन शोजे आउ भितर भ्यूटा एमती किसी सजेइचंती जहाँ जमती अच्छी ठीक ठाक अच्छी चलो साइड रे गोटे बड़ मिररटे अच्छी बाकी एपटे बेसिन पाखरे गोटे छोट मिररटे अच्छी बाकी यहाँ रहा टोटाल रूम भ्यूटा डोर पाखर यहाँ एमती एंट्री गोटे अच्छी लगेज पत्र सब आनिक फोपाड़ी देचु प्लीज सेटा को इग्नोर करेंगे आउ भितर यहाँ किसी एमती भ्यू रहा भोक पूरा 100 हेलाणी आउ पेसेंस नाही कि किछि आउ वीडियो बनैबा पई कि किछि भी आम चलू खाइबा पई भोक हेलाणी प्रबल खाईदेला परे जाइकी जहाँ बाबू को एत भोक जे पछक अनेबार नाई मु आसिली कि न आसिली कि रहीगली कौन आगे आगे पूरा चली मु कहला बेल को पछक बुलिकी अनौची ना हो ठीक अच्छे यहाँ हूँ कैफे एरिया कौन केमती खाଇବା दौरान देखा आमठू तो गोटे दिन आगु ही लंच ऑर्डर नहीं जाइए कहीं से प्रिपेरेशन भी टाइम दरकार तो एमती भी नॉनवेज बारी अच्छी तो कौन एक्स्ट्रा आइटम मिलूँ से भी देखा कहीं भी नहांती ये आओ समस्ते लंच सारिक पलैले आम आसिक लास्ट रे पहुँचुचु हो चलो लंच करदे फर्स्ट तापर टिके रेस्ट नबा तापर जाइकी जहाँ कड़ माने खाया वेट कर
लंका खाई जाओ, लुण खाई जाओ, पानी पी जाओ। तमर कहीं मो खाइबा कौन मेन भूखड़ जी तांको खाइबा नहीं, मो खाइबा पहुँची गला जे मो खाइबारे नजर पकाउछंती। देखी दूँ आपण मानक आमर मेन्यू हिसाब से आइटम भात डाली यहाँ रहा भेक्टी माछ टमाटो खटा अच्छी एपटे गोटे भेज्र गोटे सब्जी अच्छी गोटे आलू भजा अच्छी सालड लेंबू ये आपड़ जदि चाहिए आप एक्सट्रा भी नहीं पारे। ये आमर क्राब रोचे प्रॉन भी रोचे चिकेन भी रोचे आप जोटा चाहिए नहीं पारे। मेन्यू हिसाब से जहाँ थी आम बाद गोटे एक्सट्रा गोटे मगेलु आम क्राब मसाला जोटा पूरा फुल अच्छी देखिए वो टेस्ट भी अच्छी। यहाँ आम थी भेक्टी माछ ता सागर आम गोटे नॉनवेज एक्सट्रा ऐड कलु क्राब वाला देखा टेस्ट कर केमती लगुच। खाई पी आसिलु बीच साइड को बुलावाई। एक्चुअली आसला बेले बेस किसी वीडियो बन है छोट छोट क्लिप जहाँ बन ऐड करदेवी आपण मानक आमर गैलेक्सी नेचर टोटल टूरटा भी मुझे बनईनी कहीं अंधार हो जाऊँ आग टे बीच साइड बुलीदेवु तापर इवनिंग रे सब पूरा लाइटिंग हो जाए से बेलू दबु टूरटा। बीच साइड को आसला बेलू आमर प्री वेडिंग टाइम कथा मोर मन पड़ जाऊँगी। बीच साइड रे ही बहुत किसी क्लिप आमर शूटिंग होता से तांकर आगे पलैलानी मु मोर पछरे चली बेसी कहीं लोक भी नहांती ये अंधार ही आसलानी आम किसी फोटो और वीडियो नहीं पलैबू। आसला बेले सेठिकार स्टाफ जड़े कहते कि पाखरे कौटी मेला पड़ी बोली गले जा देखा टे बुली आसवा। बीच रू आसला बेले को आमर चा सांग को पकोड़ा पूरा रेडी होगी अच्छी। सत कह गले यहाँ हूँ मो हजबैंड सेकेंड कप चा जोटा कि आम भी वीडियो बनाऊँ। जहाँ कह चार टेस्ट पूरा अगला प्रकार। मेला बुलवा को आसीचु जे बेसी किसी दुकान बजार नहीं जाऊँ पलैबू आ। मेलाटा सेमती किसी खास लगिलानी से आम पलि आसिलु। डे टाइम भ्यूटा तो आपण मानक देखई यहाँ हूँ नाइट भ्यू। दिन टाइम भ्यूटा पूरा डिफरेंट थिला आउर भ्यूटा पूरा डिफरेंट लगुच कहीं दिन बेले सेमती किसी जानी हो नाला कि ये जगह एत अट्राक्टिव हो। एबेर लाइटिंग सांग को म्यूजिक स्टार्ट हो गला परे माहौल संपूर्ण चेंज हो जाइए। एठी भी किछटा कटेज अच्छी एक्चुअली सबू कटेज प्राइस सब अलग अलग रही पर हेड हिसाब रे माने प्राइस लगाउछंती जो थ्री कि अकोमोडेशन विथ फूडिंगटा रोची कटेज प्राइस आउ फूडिंग रे कौन केमती व्यवस्था रोची मु आपन को डिटेल्स रे चार्टटा लास्ट रे दे देबी। आपण माने एबे व्यूटा को एंजॉय करंतु। वीडियोटा को बहुत सारा भल पाइबा दियंतु लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करबा को जम्मा भी भूलिबेनी। आउ एठी गोटे छोट ब्रिज टे हेजी एंट्री रोड रु सेपट कटेज को जिबा पई छोट ब्रिज टे करचंदी जोटा कोई लाइट द्वारा सजेचंदी एटा बहुत बढ़िया लागुची। ए प्लेस रो प्रॉपर लोकेशन होजी बालेश्वर दुबलागड़ी सी बीच साइड रे कैंपिंग ऑप्शन बहुत अच्छी बट बहुत सारा रिव्यू देखला परे आमे गैलेक्सी नेचर कैंप को चूज करिथिलु। मेला को जिबा पूर्व आमे चिकेन बारबिक्यू पे ऑर्डर करिकि जाइथिलु। आसला बेले को तार प्रिपरेशन चलीची एटा हूँ तार प्रिपरेशन चली जोटा कि आपण मैंने देखुंत यहाँ फुल्ली प्रिपेयर हवा भितर आमर बाकी जहाँ भ्यू रहा चलतु बुलिकी देखीदबा। नाइट भ्यू सांग को म्यूजिक स्टार्ट हो गला परे किए केमती एंजॉय करुँच मु ये पूरा पागल भरिया बुलूची।
ଅପେକ୍ଷା पर आम पाखे पहुँची आमर चिकेन बार्बिक्यू जो आमर अच्छी पाखापाखि 600-700 ग्राम चिकेन ता सहित आमर अच्छी चटनी आउ कि सालाड चिकेन थी आउ से कोल्ड ड्रिंक्स नथिबो सेटा तो केबे हेई परिबोनी चिकेन आउ आमर कोल्ड ड्रिंक्स जो जोड़ी अच्छी से पूरा नलनील जोड़ी जहाँकि कई क्या छाड़ी रही पारे चिकेन बार्बिक्यू सांग को कोल्ड ड्रिंक्स माड़ पर मोर सिंगल फोटो वीडियो किसी नबार व्यस्त आउ कैमरामैन होचंदी मोर वन एंड ओनली हजबैंड यारी भितर लेट नाइट हो गलानी फोटो वीडियो किसी नहीं जाइचु बहुत टायर्ड भी लगिलानी आम चलिलु डिनर करके शोबू पुणी मॉर्निंग 10टारे चेकआउट अच्छी आमर हेले मोर फोटो वीडियो नबा ही सरुनी तो आमर आज सेकेंड डे आम पैकेज रे ब्रेकफास्ट भी ऐड अच्छी ब्रेकफास्ट रे पूरी छोले अंडा आमलेट सांग को मिठा भी ऐड अच्छी एटा होची गैलेक्सी नेचर कैंप रो प्राइस चार्ट जोटा कि पर हेड हिसाब रे काउंट करा होची टेंट पाई पर हेड हिसाब रे 1300 रहउची बाम्बो कटेज पाई 1800 आउ ग्रुप कटेज पाई 1600 आउ एसी कटेज पाई 2200 आउ एसी डिलक्स कटेज पाई 2500 एसी प्रीमियम कटेज पाई 2800 पर हेड हिसाब रे जहाँ भी प्राइस रहउची सेथरे फूडिंग टा इंक्लूड रहउची आउ एटा होची फूड चार्ट जो थरे कि पहुँची गला परे गोटे वेलकम ड्रिंक्स रहइबो पैड़ पानी आउ आपण जो पैकेज नहीं से हिसाब रे आपनकर लंच आउ डिनर रहिबो ता सहित इवनिंग स्नैक्स को मॉर्निंग बेड भी रहिबो आपनकर पैकेज हिसाब रे जहाँ भी आपनकर कॉम्प्लीमेंटरी आइटम थिबो ता बादे आपण एक्स्ट्रा सी फूड आइटम भी मगई पारिबे जार चार्जेस आपनको एक्स्ट्रा पे करिया को पड़िबो नेक्स्ट डे जो दिन आपनकर चेकआउट थिबो से दिनर मॉर्निंग ब्रेकफास्ट भी ऐड रहिबो आपनकर चेक इन टाइम टा रहिबो दिन 12टारे आउ चेकआउट टाइम रहिबो नेक्स्ट डे सकाळ 10टारे एठो हमर चेकआउट हो गला आम बाहरिलु बुलाबुली बहुत हो गला ओवरऑली बुलाबुली सरला परे यदि आम रेटिंग पार्ट को आसीबा ताहले कटेज एवरेज थिला खाइबाटा 10 to 9 थिला आ चाटा सबुठु बेस्ट थिला जोटा कि 10 to 10 आ स्टाफ मानकर बिहेवियर भी बहुत भलो थिला बुलाबुली आमर सरीगला आशा करछि वीडियोटी आपन मानकु भल लागिथिबो वीडियोटी को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करिया को जमा भी भूलिबेनी पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे थैंक यू।